तो दोस्तों कैसे हैं। आज हम आपको बताएंगे कि अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे लगाएं। क्योंकि जैसे खाना में नमक के बिना खाना अच्छा नहीं लगता, वैसे वीडियो में साउंड इफेक्ट के बिना वीडियो अच्छी नहीं लगती। पहले आप ये देखिए, अब अच्छा नहीं लगा ना। आप देखिए कैसा लग रहा है साउंड इफेक्ट लगाने के बाद। और भी देखेंगे। पहले आप ये देखिए, अच्छा नहीं लगा। ये देखिए, अब तो अच्छा लगा। क्योंकि साउंड इफेक्ट से वीडियो अच्छी नहीं, उसका इंटरेस्ट बढ़ जाता है देखने वालों को लोगों। आप भी अपने वीडियो में ऐसे साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। बस मैं आपको इतना कहूंगा कि इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि मैं सब बात स्टेप बाय स्टेप बताया हूँ। इसको लगाना बहुत ही आसान है, बस आपको कुछ नहीं करना है, बस इस वीडियो को पूरा देखना है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं और हम बताएंगे कि कैसे करेंगे, इसलिए कह रहे हैं वीडियो तो अंत तक बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं। पहले आपको ये वाला VPN ऑन कर देना। इस वाले VPN से आप कोई भी एक VPN ऑन कर दे। जैसे मैं ये वाला VPN ऑन कर रहा हूँ, ये रुकिए दिखाता हूँ। कनाडा का ऑन कर लें, ये हो जाएगा। जैसे ये VPN ऑन हो, हम कैपकट में चलेंगे, क्योंकि उसमें सारा मटेरियल है वॉइस इफेक्ट का, साउंड इफेक्ट का मतलब। हो गया कनेक्ट हो गया ना। वो कैपकट में जाना है अब आपको। कैपकट में जाने के बाद आपको ये न्यू वीडियो वाला ऑप्शन दिख जाएगा। ये वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जिस वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं उस वीडियो को ले लो। जैसे मैं इस वाले वीडियो को मैं ले रहा हूँ। इस वाले वीडियो को मैं ले रहा हूँ क्योंकि ब्लैंक है, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा ना, इसलिए मैं ब्लैंक वीडियो ले रहा हूँ। ले लें आप इस वीडियो को। इस वीडियो को लेने के बाद जैसे मैं यहाँ पर पेज वाला, जैसे पेज जब अनफोल्ड होता है तब पेज अनफोल्ड की आवाज आती है ना। जैसे मैं यहाँ पर लिया कोई पेज, जैसे मैं अपनी फोटो लिया, पेज अनफोल्ड करने के लिए। पेज जैसा अनफोल्ड करने के लिए इसमें अभी हमको एनिमेशन लगाना है। यहाँ पर सर्च करें पेज अनफोल्ड। पेज अनफोल्ड सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर ये वाला एनिमेशन आ गया। अभी देख सकते हैं कोई आवाज नहीं आ रहा है पेज अनफोल्ड होने का। हम आपको अनफोल्ड करके दिखाएंगे इसमें साउंड इफेक्ट लगाकर। अब आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको अब जाना है चैट जीपीटी पर। चैट जीपीटी पर जाना है आपको। चैट जीपीटी पर जाना है। अब यहाँ पर लिखें कि मुझे पेज अनफोल्ड वाले वीडियो में कौन सा साउंड इफेक्ट लगाऊं। अभी आपको बता देगा कि वीडियो में, उस वीडियो में कौन से साउंड, पेपर फ्लिप, वो साउंड, पेज टर्न, पेपर फ्लिप साउंड। यहाँ पर ये देखिए बता रहा है पेपर फ्लिप साउंड। ये देख सकते हैं, ये बता रहा है पेपर फ्लिप साउंड। और
ये भी बता रहा है वुड साउंड और पेज टर्न नोज कॉम्बो और मैजिक स्विप साउंड, सॉफ्ट स्विप साउंड। हम आपको यहाँ पर पेपर स्विप साउंड को कॉपी कर लेंगे, कॉपी कर लेना है इस नेम को कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर कैपकट में दोबारा आ जाएं, फिर यहाँ ऐड ऑडियो वाला ऑप्शन पर क्लिक करके साउंड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर वो जो आप कॉपी किए थे वो सर्च कर दें, वो कॉपी जो किए थे वो सर्च कर दें यहाँ पर। ऐसे जिस भी वीडियो में जैसा साउंड इफेक्ट चाहिए आप चैट जीपीटी से बता दें, वो आपको उसका नाम बता देगा। ये देखिए पेज, अब हम इसको ले लेते हैं इस साउंड को, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे सच में कोई पेज खोला जा रहा है। ऐसे आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। और भी साउंड इफेक्ट लगाना बताएंगे, उसके लिए आपको सब्सक्राइब कर लेना है, वह दूसरे वीडियो में बताएंगे। और अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद पूरी वीडियो देखने के लिए।